एक बार की बात है, एक सांड खेत में काम करता था। वो खेत में गन्ने उगाता था और उन्हें रोज पानी दिया करता था। पर एक दिन कुछ बंदर आए और उन बंदरों ने उस सांड के उगाए हुए सारे गन्ने खा लिए। उसके बाद वो सारे बंदर वहां से भाग गए। फिर सांड ने गुस्से में पुलिस को बुलाया, उन्हें सब बताया और पुलिस ने उस सांड का विश्वास भी किया और पुलिस ने उन बंदरों को पकड़ लिया। उसके बाद उस सांड ने सब कुछ फिर से उगाया।